क्या कुरान ने खूबसूरत मिसाल दी है। मेरे बंदो, एक छोटी सी मिसाल देता हूं। मेरे सिवा जितनी दुनिया के इंसान हैं, उनसे कहो एक मक्खी बना के दिखाएं। जो तुम्हें मक्खी बना के दे दे, बेशक उसके आगे भी पड़ जाना और उसके भी पांव में पड़ जाना और उसको भी माबूद बना लेना। और अगर सारी कायनात के इंसान, अंबिया, शुहदा, औलिया, सिद्दीकीन, वाइज़ीन, नासिहीन, साइंसदान एक मक्खी तो क्या मक्खी का पर नहीं बना सकते, तो फिर मुझे छोड़ के क्यों भागते हो।